हाँ जी, अगर इस तरह की तुहानू खांसी है, खांसी का दौरा पैंदा रात नू या दिन नू, बहुत शदीद किस्म की खांसी शिद्दत इख्तियार कर जाती है, ਉਹਦੇ वास्ते आसान टोटका तुहानू मैं देन लगा वा जिहदे ते कोई ज़्यादा पैसे नहीं तुहाडे लगने। बस ए फटकड़ी जिहड़ी पंसारी कोलों तुसीं सफ़ैद फटकड़ी जिहड़ी है ना, ये कोई 15-20 रुपए की तुसीं लै आउणी है, तो बाकी तुहानू मैं बना के प्रैक्टिकल सारा दसना वा कि तुसीं करना किस तरह। ए कोल शहद पिया, ਇਹਦੇ ਨਾਲ छोटा जिहा टोटका एक तुसीं करो, जदों खांसी होए ना उदों थोड़ा जिहा इहनूं जरा बस इहनूं झट लेना तो अल्लाह पाक शफा दे देगा। तो आओ शुरू करने आ। उस तो पहले अगर तुसीं मेरे चैनल वेखो पंजाब ते नवे हो तो सबसक्राइब कर लो, वीडियो नूं इत्थे लाइक कर लो। तो आओ जी, लो जी सिलेंडर ते असीं तवा रख लिया। ਇਹਦੇ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ कि सफ़ैद फटकड़ी जिहड़ी है ना इहनूं असीं पाना है जी, ताकि ये फुल जे पानी बन जाएगा। बाद विच ना जदों ये सुक जे फिर इहनूं असीं पी लैंदे आ। ਇਹ मैं पंसारी तो लैन दी सी, ਇਹ फटकड़ी है ढेली एक, ये असीं रख देती ਇਹਦੇ ਤੇ। एवं पानी बनना शुरू हो गई है। लो जी, अच्छे तरीके ना तुसीं इहनूं जिहड़ा ना इहदे ते साड़ लेना जो फुल जे, विच पानी ना रहे ये। देखो ना किवें फुलदी जांदी है। लो जी, हुण असीं इहनूं जरा ना ਇਹ कूंडी च पा के ना तो इहनूं जरा पीना, इहनूं कुटना है जरा। अच्छे तरीके नाल पी लेना, पाउडर कर लेना। ये देखो ना कैसा पाउडर हो गया, बिल्कुल पीस गई है। हुण असीं इहनूं किसी बर्तन च पा लैंदे आ ते शहद मिक्स करने आ। लो जी, यह हो गया पाउडर। हुण इहदे विच जिहड़ा ना तुसीं खालिस शहद लैना जी। इहनूं मिक्स कर लेना तुसीं अच्छे तरीके नाल। लो जी, आ देखो कैसा शानदार मिक्स हो गया। लो जी, हुण तुसीं करना ये वे कि जदों भी तुहानूं खांसी होए ना, खंघ होए बहुत ज़्यादा, तो तुसीं इस तरह करना, इस तरह झट लेना। कोई ये कौड़ा नहीं, हल्की जी कड़वाहट, हल्की जी बिल्कुल, क्योंकि शहद पाया है। अगर तुहानूं ज़्यादा कौड़ा लगे तो थोड़ा जिहा शहद तुसीं होर पा लेना। तो अल्लाह पाक दे फजलो करम नाल जिहड़ी खंघ है ना, जिहड़ा खंघ दा दौरा पैंदा है, यह ख़त्म हो जाएगा। तुहाडा गले दी खराश सारा कुछ इंशाअल्लाह ताला सैट हो जाएगा। तो यह तुसीं करो, आसान टोटका बिल्कुल करो, अल्लाह पाक तुहाडे ते करम करे जी। तो ठीक है, जिउंदे वास्ते रहो। अल्लाह पाक तुहाड़ियां सब बीमारियां दूर करे, परेशानियां दूर करे।
ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵੋ ਤੇ ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਜੀ।